ग्रोसरी स्टोर तो हम आप समान लैने आप कट लिया समान सारा इन्ना टाइम नहीं आप लाते। अज आप तैयार तो होए नहीं इदा ही जा रहे हैं ग्रोसरी स्टोर ते। अज कोई खाण का मन यह कर रहा भी कुक घरे बह के अपने इतने कुक करिए। चलते हैं ग्रोसरी स्टोर ते। सारा कुछ है शुक्र है बड़ी ग्रोसरी स्टोर कोई तो मैंने मिली यार इतनी। ग्रोसरी स्टोर तो हम आप समान लैने चॉकलेट्स वगैरह दारू इतने तो हर एक शॉप पे मिल जूगी एक ग्रोसरी स्टोर पे। देख के मल्लो मल्ली भुख लगी होनी चाहे ढिड भरिया हो भी इदा हो जाता। बिस्कुट लै जाएंगे यार जी ग्रोसरी आप लै लीए सारा समान टू जेड जिन्ना भी अपन चाहिए सारा कुछ लै लिया वीरे। हम घर का कुक करिए आप अज आप कर लगे कुक इन दी अपार्टमेंट। तो मैं थोड़ा बहुत कुकिंग भी बहुत वधिया थोड़ा बहुत कि काफ़ी हद तक मैंने कुकिंग आती है। तो अज आप लैन तो पनीर गए सी बट पनीर मिलया नहीं इस करके मैं नॉन वैज लैके आना पिया। तो चलो आप स्टार्ट करते नॉन वैज बनाना। बई इधर लसन ने तुम दिखावा आ नहीं पता मैंने एग्जैक्टली श्योर नहीं कि लसने ने बहुत हार्ड ने पर मैं टेस्ट भी लसन वर्गा आ नहीं रहा है। पर आप भी कोई चक्कर वाली गल नहीं आप दे देना पिछे सारा। टमाटर आप बरीक कटना आप कट लिया समान सारा इन्ना टाइम नहीं आप लाते। टमाटर प्याज भी चंगी तरह गल गया नई देखो भाफा निकल रही पूरी। एक मैडम रशियन लैंग्वेज बोलते हैं इस करके ना भी थोड़ा घट पता लगता मेरा। हम बुलाया हैंड वाश वाला भी कम ना हो जूगा वाईफाई भी ना जो टीवी का रिमोट आ भी मिल जूगा आपको ना। बेबी है उन्होंने हत्थे फड़िया बहुत सोहना देख के जरिया हसन लग जाता मेरे वाल। Write to the office that problem is there. No. Okay, but this. Okay. This very emergency. I'm probably one of the bench. हम दिखाइए और देखो ऐसा हो गया। लो जी फाइनली सारी डिश तैयार हो चुकी है ये बम्ब पूरी।